बात करते हैं लोकेशन की, तो नॉक सेंसर इंजन ब्लॉक या सिलेंडर के हेड पर माउंट होता है। इसका प्लेसमेंट डिपेंड करता है गाड़ी के मॉडल और इंजन के डिज़ाइन पर। अब समझते हैं इंजन नॉकिंग और प्री इग्निशन को कैसे ठीक करें। हाई ऑक्टेन फ्यूल का यूज़ करके हाई ऑक्टेन फ्यूल स्लो कंबस्शन करता है जो नॉकिंग को कम करता है। ये हाई ऑक्टेन फ्यूल क्या होता है? तो हाई ऑक्टेन फ्यूल को हम प्रीमियम फ्यूल कह सकते हैं। मार्केट में प्रीमियम पेट्रोल का मतलब होता है हाई क्वालिटी और हाई ऑक्टेन फ्यूल होता है, लेकिन हर प्रीमियम फ्यूल हाई ऑक्टेन नहीं होता है। नॉर्मल पेट्रोल ऑक्टेन का रेटिंग 87 से लेकर 91 तक होता है, जबकि प्रीमियम फ्यूल का रेटिंग 91 से लेकर 100 तक हो सकता है। इग्निशन टाइमिंग को एडजस्ट करें। ईसीएम स्कैनर से इग्निशन टाइमिंग को मॉनिटर करते रहें। कार्बन क्लीनिंग करवाते रहें। इंजन के अंदर जमे हुए कार्बन डिपॉजिट को क्लीन करने के लिए इंजन डिकार्बोनाइजेशन या केमिकल क्लीनिंग से साफ करें। फॉल्टी नॉक सेंसर को रिप्लेस करें। अब जानेंगे कि प्री इग्निशन को कैसे फिक्स करें। तो इंजन ओवरहीटिंग को कंट्रोल करें। रेडिएटर और थर्मोस्टेट और कूलेंट को बराबर चेक करते रहें। करेक्ट स्पार्क प्लग का यूज़ करें। जो अच्छी कंपनी का स्पार्क प्लग हो उसी को यूज़ करें। लीन मिक्सचर को अवॉइड करें, यानी कि फ्यूल इंजेक्टर्स और सेंसर को चेक करते रहें। लीन मिक्सचर का मतलब होता है एयर फ्यूल मिक्सचर में फ्यूल की मात्रा कम और हवा की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। जब इंजन को सही रेशियो में फ्यूल नहीं मिलता है तो वो इनकम्प्लीट कंबशन की प्रॉब्लम बन सकती है और इसी ही को लीन मिक्सचर कहते हैं। अब बात करते हैं नॉक सेंसर को कैसे चेक करें। पीएजो इलेक्ट्रिक सेंसर एक एसी सिग्नल जनरेट करता है जिसे मल्टीमीटर से चेक किया जाता है। मल्टीमीटर को एसी वोल्टेज मोड पर सेट करें और मल्टीमीटर की एक प्रोब्स को सेंसर के टर्मिनल पर लगाएं और दूसरा बॉडी पर लगाएं। फिर हल्के से किसी मेटल सरफेस पर टैप करें, यानी कि चोट मारें। अगर सेंसर सही है तो हल्का सा वोल्टेज 0.1 वोल्ट से लेकर 1 वोल्ट तक दिखना चाहिए, और अगर कोई आउटपुट नहीं आ रहा है तो सेंसर खराब हो सकता है। ऑल दिखे तो सेंसर खराब है, रिप्लेस करें। अब हम रजिस्टर्स टाइप नॉक सेंसर को मल्टीमीटर से चेक करेंगे। मल्टीमीटर को ओम्स मोड पर सेट करें। सेंसर के दोनों टर्मिनल पर मल्टीमीटर के प्रॉप्स लगाएं। इसमें रीडिंग आएगी 1 किलो ओम से लेकर 1.5 किलो ओम्स, यानी कि 1000 ओम से लेकर 1500 ओम्स के बीच रहना चाहिए। अगर रेजिस्टेंस बहुत कम 0 किलो ओम्स या बहुत ज़्यादा ऑल आ रहा है तो सेंसर खराब हो सकता है। और अगर आपके पास OBD2 स्कैनर है तो आप इससे नॉक सेंसर की पोजीशन चेक कर सकते हैं। सेंसर को OBD2 पोर्ट से कनेक्ट करें। अगर P0325, P0330 इसी तरह के कोड आते हैं तो नॉक सेंसर है, उसकी वायरिंग में प्रॉब्लम हो सकती है। अगर ये वीडियो आपको पसंद